बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब भाई खैरियत से होंगे। तो जो भाई हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो उनसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी नई वीडियोस आप तक पहुंच सके और आप हमारी वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए हम बगैर टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको दिखा देते हैं कि आज हम क्या चीज़ रिपेयर करने वाले हैं। ये आपके सामने एक स्पीकर पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। इसको फेलो कंपनी का है और ये 8 इंच का है और 8 ओम का भी है। तो आज हम इसका ये ऊपर वाला पर्दा जो है ये बग़ैर कोयल को निकाले चेंज करेंगे। तो ये इसका नया पर्दा पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसको आज हम निकाल कर ये वाला लगाएंगे। वो भी बिल्कुल आसान और तकरीबन सिर्फ़ और सिर्फ 10 मिनट में इसको आज हम रिपेयर कर लेंगे। ओके, तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल पर जो भी वीडियो हैं उनको वॉच ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो पर लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो हम इसको शुरू कर लेते हैं।